सब्सक्राइब करें पाकिस्तान मीडिया टुडे को और प्रेस करें इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियोस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू पाकिस्तान मीडिया टुडे। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ BM अफरीदी कैटल फार्म पे। देखें इनके ज़बरदस्त जानवर मैं आपको दिखा रहा हूँ 2019 के लिए, बकरा ईद 2019 के लिए। तो ये वीडियो आपने एंड तक देखनी है, एक्सक्लूसिव वीडियो है ये। एक से बढ़कर एक जानवर है माशाल्लाह से। और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। You taught me right from wrong. You told me to give to the poor and hungry. I need you to stay strong. You gave the light that I hold beside me. I feel the love when people call out your name. What would I do without you? I feel so ashamed. You kept smiling, you never did complain. In my heart and soul you will always stay. Muhammad, you, may the peace and blessings be upon you, baby, upon you. Muhammad, you, may the peace and blessings be upon you, baby, upon you. Rasulallah, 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 Rasulallah. You showed me the right way. You are the one who brings out the best in me. I need you in my life. One day I hope you can keep me company. I feel the love when people call out your name. What would I do without you? I feel so ashamed. You kept smiling, you never did complain. In my heart and soul you will always stay. Muhammad, you, may the peace and blessings be upon you, baby, upon you. माशाल्लाह बच्चियाँ चेक करें यार, माशाल्लाह से क्या इतना ज़बरदस्त प्रिंट है। BM अफरीदी कैटल फार्म पर इस साल के लिए है बच्चियाँ, माशाल्लाह से ज़बरदस्त। माशाल्लाह माशाल्लाह। I want to be by your side. I just need you now. I hope to see you in paradise, 'cause you're the one that changed my life. Muhammad, you, ब्यूटी चेक करें यार माशाल्लाह। BM अफरीदी कैटल फार्म के ये एक्सक्लूसिव वीडियो आपको दिखा रहा हूँ मैं। 2019 के लिए जानवर है। क्या नुकरा है यार माशाल्लाह। ये देखें, ये इस बछड़े का नाम है चांद बैल। इसकी ज़रा झालर देखें यार माशाल्लाह से। उफ माशाल्लाह। ये इस साल का अगले साल का पलेगा भी अगले साल तो ये जायंट बीस्ट बन जाएगा इंशाल्लाह।
माशाल्लाह। झालर देखो यार इसकी तो बस उफ, ख़त्म खूबसूरती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, लाखों में एक जिसको कहते हैं ना, वो चीज़ है ये। ज़बरदस्त। आगे ले जा फिर ले आ। ये देखें, दो अबलग बच्चे आ रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह से। अबलग ब्यूटीज़ आ रही हैं दो माशाल्लाह। अब वो नहीं आ रहा, तू आ गया। जा भाई, चला जा, आजा अपन भी चले, ऐसे ही आजा, धीरे धीरे चलो। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये एक और साहिवाल बच्चा माशाल्लाह से। नहीं झालर देखें माशाल्लाह से। यार कैमरे में सही दिख नहीं रहा है, एक बछड़ा है माशाल्लाह। आएगा पहली माशाल्लाह माशाल्लाह। और पीछे एक ब्राह्मण भी आ रहा है ज़बरदस्त। बबलू। इसको थोड़ा सा पीछे से लेकर आओ ना, वहाँ से, वहाँ आगे से लेकर आओ इसको। उफ माशाल्लाह, इससे अंदाज़ा लगा लें यहाँ से ये जा रहा है ना, पीछे आदमी नहीं दिखेगा। इसकी ज़रा ढीला रखो बछड़े को। आजा भाई। आजा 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 भाई, डर नहीं रहा हूँ, रोक रहा हूँ मैं, रुक जा। चलो इसको भी साथ ही ले चलो ना। आजा आजा, नहीं लो ये क्या है? हल हल हल, नहीं ये बनी है। हो गई चलेगा भाजा। हाँ दाबड़ी जा इसके पीछे। चलो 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 दोमनी मोड़, दोमनी मोड़। चलो चलो। बस ले
तेरा